2014 में खोया हुआ एरोप्लेन क्या अब मिल जाएगा? 8 मार्च 2014 को 227 पैसेंजर्स और 12 क्रू मेंबर्स को लेकर MH370 नाम का एक एरोप्लेन मलेशिया के एयरपोर्ट से चाइना के बीजिंग शहर के लिए निकलता है। बीच रास्ते में प्लेन अचानक से कहीं गायब हो जाता है। कई ऑपरेशन शुरू किए जाते हैं पर प्लेन का कोई नामो निशान नहीं मिलता। 2017 में सभी ऑपरेशन बंद कर दिए जाते हैं क्योंकि प्लेन के ट्रेसेस ढूंढने में खर्च ज्यादा आ रहा था पर कामयाबी नहीं मिल रही थी। हाल ही में इयान विल्सन नाम का एक एक्सपर्ट दुनिया के सामने आया है जो क्लेम करता है कि उसने गूगल मैप्स के जरिए MH370 को ढूंढ निकाला है। अगर आप इस लोकेशन को गूगल अर्थ पर देखेंगे तो कंबोडियन जंगल्स के अंदर आपको कुछ ऐसा दिखेगा जो देखने में एक प्लेन के जैसा है। वैसे आप ये लोकेशन चेक करें और बताएं कि क्या ये MH370 का मलबा हो सकता है।